सोते वक्त सांसों के साथ तेज आवाज और वाइब्रेशन आना खर्राटा कहलाता है। खर्राटा नींद से संबंधित एक समस्या है। खर्राटों की आवाज नाक या मुंह किसी से भी आ सकती है। यह आवाज सोने के बाद किसी भी समय शुरू और बंद हो सकती है। खर्राटे सांस अंदर लेते समय आते हैं। खर्राटे मारने वाले लोगों को नींद से जागने के बाद गले में जलन महसूस हो सकता है। अधिकांश लोग सोचते हैं कि खर्राटा का कोई इलाज नहीं है, लेकिन यह सोचना गलत है। आप खर्राटों की समस्या को घरेलू इलाज से दूर कर सकते हैं, लेकिन खर्राटे रोकने के उपाय को जानने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। खर्राटे आने के अनेक कारण होते हैं, जिनमें मुख्य कारण ये होते हैं। मोटापा, वजन बढ़ने के कारण भी खर्राटे आते हैं। जब किसी का वजन बढ़ता है तो उसकी गर्दन पर ज्यादा मांस लटकने लगता है। लेटते समय इस मांस के कारण सांस की नली दब जाती है और सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। खूब शराब पीना, कई दर्द निवारक दवाइयों की तरह ही अल्कोहल भी शरीर की मांसपेशियों के खिंचाव को कम करती है और उन्हें विस्तार देती है। कई बार बहुत अधिक अल्कोहल के सेवन से गले की मांसपेशियां फैल जाती हैं, जिससे खर्राटे उत्पन्न हो सकते हैं। सोने का गलत तरीका, सोते समय गले का पिछला हिस्सा थोड़ा संकरा हो जाता है। ऐसे में ऑक्सीजन संकरी जगह से अंदर जाती है तो आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होते हैं। पुदीना के तेल से खर्राटे का इलाज। पुदीने में कई ऐसे तत्व होते हैं जो गले और नाक के छेदों की सूजन को कम करने का काम करते हैं। इससे सांस लेना आसान हो जाता है। सोने से पहले पिपरमिंट ऑयल की कुछ बूंदों को पानी में डालकर गरारा कर लें। इस उपाय को कुछ दिन तक करते रहें, फर्क आपके सामने होगा। 1 कप उबलता हुआ पानी लें, इसमें 10 पुदीने की पत्तियां डालकर ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जब यह पानी गुनगुना पीने योग्य हो जाए तो इसे छान कर या बिना छाने ही पिएं। इससे कुछ ही दिनों में खर्राटों की समस्या ठीक हो जाती है। खर्राटे की समस्या से निजात पाने के लिए 1 गिलास गुनगुने पानी में 3 चम्मच दालचीनी का पाउडर मिलाकर पिएं। इसके लगातार सेवन से आपको काफी फायदे नजर आएंगे। लहसुन नासिका मार्ग में बलगम के निर्माण और श्वसन प्रणाली की सूजन को कम करने में मदद करता है। अगर आप साइंस के कारण खर्राटे लेते हैं तो लहसुन आपको राहत प्रदान करेगा। लहसुन में घाव को भरने का गुण होता है। हल्दी में एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुण होते हैं। इसके इस्तेमाल से नाक साफ हो जाता है। इससे सांस लेना आसान हो जाता है। रोज रात को सोने से पहले दूध में हल्दी पकाकर पीने से फायदा होगा। हल्दी वाला दूध इलायची सर्दी खांसी की दवा के रूप में काम करती है। यह श्वसन तंत्र खोलने का काम करती है। इससे सांस लेने की प्रक्रिया आसान होती है। रात को सोने से पहले इलायची के कुछ दानों को गुनगुने पानी के साथ मिलाकर पिएं। इससे समस्या में राहत मिलती है। सोने से कम 30 मिनट पहले इस उपाय को करें। दूध कई बीमारियों के लिए फायदेमंद है। रात को सोने से पहले कम से कम 1 कप दूध अवश्य पिएं। इससे खर्राटे आने बंद हो जाते हैं। खर्राटे की समस्या से बचने के लिए भूख से कम भोजन करें। रात को सोने से पहले भोजन ज्यादा मात्रा में ना करें। ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।